हर हर महादेव दोस्तों, कैसे हो। तो देखिए, आज सूरज देवता ने भी बहुत दिनों बाद दर्शन दिए। दोस्तों, साइड पे आज मुझे थोड़ा सा ही काम बचा है, फिर आज मूड भी नहीं है इतना काम करने का आज। दोस्तों, तो आज मैं शाम को दिखाऊंगा कुछ ऑफ रोड आपको नया रास्ता। वैसे तो ऑफ रोड सुबह सुबह ही स्टार्ट हो जाता है। हमारे हिमाचल के रास्ते हैं, थोड़े कच्चे हैं तो थोड़े पक्के हैं। तो मिलते हैं साइट पर दोस्तों। तो दोस्तों, पहुंच गया मैं साइट पर। बाइक कर लेता है यहाँ पे पार्क। तो ये देखिए, ये कनेक्शन है जो आज हमने कनेक्ट करना है इसके साथ है। और ये जो चैम्बर देख रहे हैं, ये हमने मॉडिफाई करने हैं। काम किसी और बंदे ने किया था, तो जैसा भी था अच्छा था, उसके हिसाब से अच्छा ही था। और अभी हमने कर दिया ओके। अब मिलते हैं कल नई साइट पे। Amazing! तो इसी के साथ ब्लॉग की करता हूँ मैं समाप्ति। और मिलते हैं कल नए ब्लॉग में। हर हर महादेव। लाइक कमेंट शेयर जरूर करना।